दोस्तों आपका हमारे YouTube चैनल पर फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं इस फ़ोन के अंदर रिंगटोन आपको सेट करके बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको इस ओके वाले बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद में आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। सेटिंग का ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में प्रोफाइल्स इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको सामान्य का ऑप्शन ऊपर दिख रहा है। तो इसके बाद में आपको विकल्प के ऑप्शन पर क्लिक करना है और संपादित करें। तो अभी देख सकते हो दोस्तों, अभी इसके अंदर ये वाला रिंगटोन है। तो अब आपको सुरक्षित कर देना है। तो आप देख सकते हो दोस्तों, इस प्रकार हम बहुत ही आसानी से रिंगटोन सेट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।